नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। राज्य में जारी रही कालबैसाखी प्रभाव में कमी दिनर तापमात्रा अनेक स्थान में प्रबल वर्षा होपाग विभाग मिलता सूचना अनुसार गत 24 घंटा मध्य राज्यर प्राय अंचल प्रबल अति प्रबल वर्षा होता बेले बालेश्वर समेत केतेक अंचल देखा मिली बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा और आगामी 24 घंटा मध्य राज्यर अनेक जिला को पुणी थे कालबैसाखी चेतावनी देछि पाणीपाग विभाग। आज राज्यर प्राय अंचल बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा रही मध्यरात्रि सुधा बालेश्वर समेत 5 जिला को सतर्क रहिबापई पाणीपाग विभाग पक्षर परामर्श जारी होता बेले बिजुली घड़घड़ी नहीं सतर्क रहिबापई पाणीपाग विभाग सूचना दे। तेज केउ सब जिला मानकरे प्रबल वर्षा हेबो, केउ सब जिला मानकरे बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात और झड़ तुफान लागि रहिबो, एहा सह केउ सब जिला मानकरे पवनर बेग केते रहिबो से नहीं एबे पाणीपाग विभाग कौन नुआ रिपोर्ट जारी करछि निश्चय जानि रखंतु। एहा आगामी 4 दिन मध्य केउ सब जिला मानकरे प्रबल अति प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी और झड़ तुफान नहीं चेतावनी दि जाइए निश्चय जानिबा सह वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी वीडियो को शेयर करंतु। भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र नुआ सूचना कहूछि आज राज्यर प्राय अंचल में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबो। 21 जिला को येलो वार्निंग सह चेतावनी दि जाइए। 5 जिले में प्रबल वर्षा सह झड़ तुफान नहीं सतर्क कर विशेषकर मयूरभंज, बालेश्वर, केउझर, भद्रक और केन्द्रापड़ा जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। येलो वार्निंग सह चेतावनी जारी होइछि। पवनर बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर सह बिजुली घड़घड़ीर सतर्कता सूचना देछि पाणीपाग विभाग। आज संध्यार मध्यरात्रि मध्य समस्त जिला मानकरे देखा मिलिबो घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा। यह मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, नयागढ़, अनुगुल, खुर्धा, पुरी समेत जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल और सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा जिला पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी होइछि। बिजुली घड़घड़ी सांग को वज्रपात लागि रहिबो। 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देछि। एपटे राज्यर अनेक स्थान में गतकाली प्रबल वर्षा होइछि। गत 24 घंटा मध्य मयूरभंज जिले में सर्वाधिक 85 मिलीमीटर वर्षा होइथिबा बेले केउझर जिले में 72.3 मिलीमीटर वर्षा होइछि। बालेश्वर 64.8 मिलीमीटर वर्षा और गजपति में 59 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होइछि।